मैं हूं अली अब्बास, तेज रफ्तार न्यूज में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ ताजा खबरों पे। When we have Sunil Bal in the house, the whistles are coming my way. Of course, half of Autograph Entertainments and Rizwan Adatya Productions. आप सबको बताएं कि आज हम लोग ट्रेलर और म्यूजिक लॉन्च के लिए यहाँ पर हैं. And I want to thank everyone for coming over here and supporting us. To begin with, मैं आप लोगों का सपोर्ट देखना चाहती हूँ. इसीलिए एक छोटा सा एक्सरसाइज करने वाली हूँ आप लोगों के साथ. जब मैं वन बोलूँगी, मैं चाहती हूँ कि आप लोग सब जो है यहाँ पर वो ताली बजाएं, लेकिन एक सिंगल ताली, ठीक है? वन। उदित जी बैठे हैं यहाँ पर, उनके कान काफी स्ट्रॉन्ग है, वो बोल रहे हैं एक जैसी सुनाई भी देनी चाहिए। ऑलराइट, सो वन। गड़बड़े करेंगे करेंगे, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। सो वन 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 वन, ये बिना बोले भी हो गया। ओके, वन वन, getting there, very good. जब मैं टू बोलूंगी आप लोगों को कितनी बार ताली बजानी है? कितने स्मार्ट लोग हैं। अच्छा, सो टू, एक जैसी सुनाई देनी चाहिए। सो टू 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 टू, अब थ्री बजाइए। वन टू थ्री, वन टू थ्री। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू। एक और बार करेंगे, वन टू थ्री। तो मैंने तुम्हें बोला थ्री बोलने पे क्या करना है, बस ये गड़बड़ कर दी। थोड़ा साथ निभाइएगा तो आगे चल के ये गुत्ती भी सुलझा देंगे। थैंक यू सो मच वन मोर टाइम। एज यू ऑल नो, वी आर हियर फॉर द ट्रेलर एंड जिनके गाने सुनते सुनते हम बड़े हुए हैं। प्लीज सॉन्ग इन सो मेनी बॉलीवुड मूवीज। He is also, the best part is, he is also sung in so many languages like Telugu, Tamil, Kannada, Odia, Nepali, Bhojpuri, Bengali and so many more. Inki hit movie. Moving on, I would also request Sameer Sen, an Indian film composer and musician in Bollywood, to please come and join me on stage. Sameer ji and Dilip ji are one of the best music director duo from the 90s, who have given music to 1,500 songs in almost 250 platoon, Kuch Aur Main Sipahi and Baghi, and have done many movies as music directors in the past. He's also entitled with many awards. Meherban, taali bajaiye aur mehmaan ho jaiye hamare upar. Last organization that focuses at reducing disparities in education, healthcare, economic development within the communities of both continents, Asia and Africa. He's the chairman of COGEF Group, which spans across 11 countries, employs 3,500 people, is a symbol of hard work and resilience. In the year 2016, he also established Hari Shri ko request karungi ki aap kuch kahe movie ke bare mein please. Bombay traffic to Kamal Hotel shows easily. I thank Mr. Rizwan Adatya. I gratitude Mr. Rizwan Adatya for the he provided me a fascinating storyline how to face life with smiling face. His tagline is Sukar se vyadhi nahi, thank God, no worries. Very rare you can see a successful businessman with an innocent face. He really faced life hurdles with vyadhi nahi. It's, you can make out for me. I thank Mr. Sohil Sen and Mr. Sameer Sen, who is a part of this team. And they are the most well-known face in our team. And Sohil Sen, who has given us a very effective music, and he's keep on going and giving hit after hit after. Just now he has given Houseful 4. I thank Sameer Sen, who has given a very effective background music. Once you will see the film, you will make out. It's fantastic background music. I thank both of them who brought us
a person who has millions of fans. He is Mr. Udit Narayanji. And young and upcoming and talented singer, Altamashi. Thank you. Thank you for being part with us. Thank you very much. I'd like to thank all my actors. I'd like to thank all my technicians. I'd like to thank all my productions people, especially Vijay Bhai and Atul Mehta from in Mozambique, without whom I think so this production wouldn't have been possible. Production possible. Since I'm born and brought up in Gujarat, and I'm now staying in Mauritius, I had always a fascinating dream that how Gujaratis used to go in Africa even 100 years back, and 100 years back, and even they become very well-known faces on those countries in Africa and England. So, fortunately, I met Mr. Rizwan Aditya, and we decided to go ahead with this idea. First of all, we decided to write a story. So, we write a story and produce a book. I searched one of the most talented writers in Gujarat, Dr. Sarath Thakur, and we wrote a book. And this book gave us a tremendous confidence to make a film. Then the group of his friends who came forward and told us, okay, we are going to invest money and you please make a film with a condition that all the income of this film will go in his foundation, Rizwan Aditya Foundation. That's amazing. So I thank you all, and I would like to give mic to Mr. Rizwan Aditya to carry on, please. लोग आए थे और वहाँ वो लोग शूटिंग कर रहे थे सुबह 5 बजे से लेकर रात को 11-12 बजे तक. मैं खुद ही सोच रहा था कैसे ये लोग कर रहे हैं. नई कंट्री है, भाषा नहीं है, लैंग्वेज वहाँ का कल्चर अलग है, फिर भी ये लोग दिन रात टाइम निकाल के मेहनत करके परफॉर्म कर रहे थे. और सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, सारे मीडिया का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, सबसे ज्यादा शुक्रिया हमारे ग्रेट सिंगर्स जो इन लोगों ने मेरे ऊपर या हमारी टीम के ऊपर ट्रस्ट करके हमारे साथ जुड़े और अपना जो बेस्ट. ये लोग तो इतने फेमस और वेल नोन है, कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि समीर सेन और उदित जी के साथ में खड़े रहना मिलेगा. और दूसरा मैं परमात्मा का भी शुक्रिया अदा करूंगा. मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरी जो लाइफ की स्ट्रगल है, जो हम कर रहे थे तभी तो हम ऐसा समझ रहे थे कि ये क्या हो रहा है हमारे साथ, क्यों हमारे साथ इतनी चैलेंजेस आ रही है, क्यों हमें इतनी तकलीफ में से पसार होना रहा हो रहे हम लोग. तभी वो टाइम पे वो सोच थी, बट आज वो सोचते थे तो हमें रियलाइज होता था कि वो चैलेंजेस थी, वो तकलीफ थी, वो मुसीबत नहीं थी, वो ब्लेसिंग थी हमारे लिए जो आज दुनिया को इंस्पायर करेगी. तो बहुत खुदा भगवान परमात्मा का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि अभी तो ऐसा होता है कि जितनी चैलेंजेस आनी आने दो, अभी ताकत है हमारे में लड़ने की, क्योंकि मुझे पता है आज की चैलेंजेस का आने वाली जनरेशन के लिए ब्लेसिंग हो जाएगी. तो प्रेरणा देगी फर्स्ट यूथ को, क्योंकि बचपन में मैं एक छोटा सा परिवार का हिस्सा था. बहुत हम लोग गरीब थे और छोटे से गांव, बट एक अच्छी बात यह हुई थी कि मुझे महात्मा गांधी जी के गांव में जन्म मिलने का अवसर मिला था, तो मैं अपने आप को बहुत नसीबदार समझता हूँ. और उनके घर के साये में ही मेरे बचपन के 17 साल गुजरे थे, और वही संस्कार और हमारे माँ बाप के संस्कार ने हमें बचपन से ही सिखाया था स्ट्रगल करना, ईमानदारी से काम लेना, भरोसा खुद के ऊपर भरोसा रखना, बहुत सारी ऐसी चीजें जो सिखाई थी वो मूवी के अंदर. तो सबसे पहला यूथ को एक मोटिवेशन मिलेगा कि हमारी और उनको डायरेक्शन भी मिलेगा कि हमें कैसे अपनी लाइफ को डेवलप करना है. चाहे आप गरीब हो, चाहे आप मीडियम परिवार में से आ रहे हो, चाहे आप ऊपर वाले की ब्लेसिंग से अमीर के घर में आपका जन्म हुआ है, सबको मोटिवेट करेगी ये मूवी. दूसरा जो है बिजनेसमैन, आज की चैलेंजिंग टाइम के अंदर बिजनेस के अंदर लोग लॉस कर लेते हैं या बैंकरप्ट हो जाते हैं, या ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहाँ इतना स्ट्रेस या बीमार हो जाते हैं कि अभी हमारा क्या होगा, उन लोगों को होप और करेज देगी कि नहीं हम वापिस
खड़े हो सकते हैं क्योंकि कुदरत ने हमने वो शक्ति दी है जो हम वापस जीरो से हीरो हो सकते हैं। थैंक यू। और तीसरी जो है प्रेरणा लोगों को मिलेगी वो है फैमिली यूनिटी कितनी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हर चैलेंजेस कितनी भी चैलेंजेस हो गए बट जो फैमिली यूनाइटेड है मिलकर फैमिली का सामना करती है तो हर चैलेंज को अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट कर सकती है जो हमने हमारी लाइफ में किया था। तो फैमिली यूनिटी कितनी इम्पोर्टेंट है उन लोगों को भी मोटिवेट करेगी, इंस्पायर करेगी जो फैमिली के अंदर फैमिली चैलेंजेस चल रही है, फैमिली के अंदर जो इंटरनल प्रॉब्लम चल रहे हैं उन लोगों को भी एक प्रेरणा मिलेगी कि नहीं हम प्रॉब्लम्स को सोल्व करें बैठ के बात करके अपनी यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करें ताकि हम दुनिया की और चैलेंजेस को हम लोग फेस कर सके। और लास्ट बट नॉट लीस्ट वो आज के टाइम की बहुत नीड है वो है मानव सेवा, वो ही उत्तम सेवा। हर एक इंसान के दिल में परमात्मा विराजमान है। थैंक यू। ये मूवी से हर एक इंसान जो भी मूवी देखेगा उन लोगों को एक अच्छा इंस्पिरेशन मिलेगा कि नहीं हमारी लाइफ की प्रायोरिटी मानव सेवा होनी चाहिए। पैसा कमाना अच्छी बात है और कमाना चाहिए लेकिन कमाने से जो खुशी मिलेगी इससे ज्यादा खुशी बांटने में मिलती है, वो रियल खुशी होती है। थैंक यू। तो हर तरह के इंसान को ये मूवी हमें उम्मीद है मोटिवेट करेगी और आज की नीड है। मैं अभी ज्यादा नहीं बोलूंगा, जो बताना था वो बता दिया। एक चीज मैं शेयर करके मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा क्योंकि बहुत सारे मीडियाज भी यहाँ आए हुए हैं। मीडिया वंस अगेन मैं आपका सबका शुक्रिया अदा करता हूँ, आप बड़ी संख्या में आए हमें न जानते हुए भी आपने आपकी प्रेजेंस हमारे लिए ब्लेसिंग है तो थैंक यू वेरी मच। उम्मीद है कि जितना टाइम निकाल के आप यहाँ आए हो इतना टाइम निकाल के आपके टीवी या आपके आपके मीडिया पेपर या आपकी मैगजीन में आप छापोगे। सही है ना मीडिया वाले? सही है। थैंक यू वेरी मच आप सबके लिए, तालियां और आप सबका शुक्रिया। और लास्ट एक चीज, पीनट्स सिंह बेच के हम सात भाई बहन को बड़ा कर रहे थे, रेस कर रहे थे। और सबसे घर में मैं छोटा था पर बचपन से मैं बहुत रिलीजियस था, रिलीजियस बुक्स बहुत मैं पढ़ता था ऊपर वाले की मेरे ऊपर ब्लेसिंग थी। एक मिनट, और ब्लेसिंग थी वो। और 13-14 साल के अंदर तक तो मैं समझो ना कि रिलीजियस के समुद्र के अंदर बहुत आगे निकल गया था ऊपर वाले की मेहरबानी से। और वही वहां मुझे दो प्रेरणा मिली जो मेरा जीवन का हिस्सा बन गए। पहली प्रेरणा वो थी कि सुबह का जो टाइम है जिनको ब्रह्म मुहूर्त कहते हैं, जो सूरज निकलने से 3 घंटे पहले, जिनको पहला पहर भी बोलते हैं, तो मैंने पढ़ा कि ये बहुत ब्लेसिंग और आशीर्वाद से भरा है जिनके कंपेरिजन में दुनिया के कोई भी चीज नहीं है। तो मैंने 13-14 साल की उम्र से मैंने 3 बजे उठना शुरू किया और मेडिटेशन, प्रेयर्स, विजुअलाइजेशन, बड़े बड़े ड्रीम्स करना, पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड एंड फिजिकल एक्सरसाइज करके 3 से 7-4 घंटा अपने आप को देता हूँ। आज ये 35 साल से ये डिसिप्लिन जारी है, आज भी 3 बजे उठता हूँ। और दूसरी प्रेरणा जो मुझे मिली थी मेरे माँ बाप के संस्कार से और हमारे रिलीजियस बुक से, वो थी मानव सेवा जैसे मैंने बताया। और 15 साल की उम्र में जब 10th तक फोड़ के मैं छोड़ दिया स्कूल और मैं 175 रुपीज पर मंथ रोज की 12 घंटा में जब जॉब कर रहा था, वो पैसे में से भी मैं मैक्सिमम लोगों की सेवा कर रहा था। वही लोगों की सेवा मेरा भविष्य का नसीब तैयार कर रहा था। इसीलिए कहता है कि दुआओं का कोई रंग नहीं होता है, जब वो रंग लगती है ना तो जिंदगी रंगों से भर देती है। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। कोई एक तो सवाल कुछ बोले थे वो भी। आपने खुद ये रोल क्यों नहीं प्ले किया? मैंने खुद ने क्यों रोल प्ले नहीं किया ये मूवी में, ये बहुत बड़ा अच्छा सवाल है। देखो मैं ये मूवी में रोल प्ले करता ने तो मुझे लगता है ये मूवी तैयार होने में कम से कम 10 साल लग जाता। I'm extremely busy, बहुत मेरा स्केड्यूल टाइट रहता है। मैं एक शॉर्ट में आज बताता हूँ क्योंकि ये मेरी बड़ाई की बात है, मैं बड़ाई मेरी करूंगा, आज अच्छा दिन है मेरा। कल मैं दुबई था, पूरी रात हमारा वेडिंग एनिवर्सरी वेडिंग का कोई था फंक्शन, पूरी रात सोया नहीं। सुबह साढ़े चार बजे का प्लेन लेके मैं इधर आया, 9 बजे पहुंचा, 9 बजे से लगा हूँ, पता नहीं कितना बजे का। कल सुबह राजकोट में फंक्शन है, राजकोट से परसों अहमदाबाद में फंक्शन है,
परसों उसके बाद थर्सडे को दिल्ली में फंक्शन है और फ्राइडे की अर्ली मॉर्निंग की मेरी फ्लाइट अफ्रीका की है. तो ये मेरा स्केड्यूल इन शॉर्ट है. तो मुश्किल था बट इसने जो हिसाब से परफॉर्म किया ने शायद मैं रहता तो मैं इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकता. क्या बात. वन मोर क्वेश्चन. माइक पे बोलेंगे प्लीज. थैंक यू बहुत बहुत मुबारक हो सभी को और द एंटायर टीम. जब हरीश जी ने सोशल मीडिया के जरिए सारे देख के मेरे पास अफ्रीका आए थे मोजाम्बिक और जब उसने बताया तो पहला रिएक्शन तो मेरा नो था. मैंने बोला भाई आपका पता नहीं कहां से कैसे पहुंच गए मेरे पास. ठीक है बट ये चीज पॉसिबल नहीं है. बट उसने बहुत इंसिस्ट किया तो मैं एग्री हुआ. मेरी बायोग्राफी बुक गुजराती में एक ही चीज में मैं एग्री हुआ और वो तीन साल पहले वो बायोग्राफी बुक उसने सारी चीज हैंडल करके. अहमदाबाद के एक ऑथर है डॉक्टर शरद ठाकर बहुत फेमस ऑथर है. इज अ 63 इयर्स ओल्ड मैन. उसने बायोग्राफी एग्री किया कि मैं लिखूंगा बट मैं आपसे सुन के नहीं लिखूंगा. मैं अफ्रीका जाऊंगा मैं पोरबंदर जाऊंगा मैं लोगों से मिल के सुनूंगा उसके बाद लिखूंगा. तो वो पोरबंदर गए 5 दिन पोरबंदर रुके वहां से सारे लोग मेरे रिश्तेदारों सबसे मिलके. उसके बाद अफ्रीका में कोंगो में मैं 13 साल रहा वहां गए. उसके बाद मोजाम्बिक आए और ऐसे कर करके तकरीबन 200 लोगों से उसने इंटरव्यू किया जो मेरे सारे क्लोज थे उस सब तरह के. और फाइनली उसने बायोग्राफी लिखी और बायोग्राफी गुजरात के अंदर आज बहुत सारी स्कूल में एज ए सिलेबस बहुत सारे टीचर्स प्रिंसिपल काउंट करते हैं बच्चों को सिखाते. वो रिजल्ट देख के वो फीडबैक देख के उसके बाद उनका मूवी का प्रपोजल आया. मैंने एक्सेप्ट किया और उसके बाद हम लोग आगे बढ़े और आज हिस्ट्री आपके सामने. सर आपने कुछ देख रेख रखा है कि किस तरह की फिल्म शूट हो रही है क्या हो रहा है क्या नहीं या फिर आपने भी फिल्म बन गई तो आपने देखा. नेवर. एक फिल्म नहीं देखी. कहता है मुझे सरप्राइज चाहिए. तो जब फाइनल फिल्म बनी तब इन्होंने फिल्म देखी. और मैं बताऊं पहले शो में तो रोते ही रहे. रिजवान साहब इस फिल्म में आपने क्या मैसेज देने की कोशिश की है. जो मैसेज वही जो मैंने बताया ना चार तरह का मैसेज है. जो यूथ को मोटिवेट करेगा जो बिजनेसमैन है उन लोगों को होप एंड करेज देगा. फैमिलीज में जो इश्यूज चल रहे हैं आज के चैलेंजिंग टाइम में क्या होता है बाहर के जो प्रॉब्लम्स होते हैं वो फैमिली में घर के अंदर आते हैं और घर के अंदर सब बिखर जाते हैं फैमिली क्योंकि बाहर के चैलेंजेस सोल्व नहीं होता है. उनका जो गुस्सा उनका फ्रस्ट्रेशन उनका स्ट्रेस घर में आता है और घर के अंदर नेगेटिव एनवायरमेंट हो जाता है और फैमिली बिखर जाती है. उन लोगों को भी होप एंड मोटिवेट करेगा. और लास्ट जैसे मैंने बताया कि आज के टाइम की जो नीड है मानव सेवा वाली वो लोगों को पता क्योंकि हमने बचपन से पहली पगार से मैंने सेवा चालू की है. 35 साल हो गया मैं आपके मीडिया के सामने आपके डिग्निटरीज के सामने बोल सकता हूँ. 35 साल के अंदर एक दिन भी ऐसा नहीं गया जहाँ मैंने लोगों की सेवा नहीं. म्यूजिक लॉन्च है और उदय जी के गाने के बगैर तो अधूरा है. जाने नहीं देंगे बगैर गाए बस. बायोग्राफी के ऊपर आपका गाना. सॉरी बायोग्राफी के ऊपर आपका ही गाना. ओके वो तो लाइव अभी यहाँ सुनेंगे फिर भी उदित जी को हम रिक्वेस्ट करेंगे वो भी गाएंगे. बट लेट द फोकस ऑन द अपना जो प्लान है उसके ऊपर. आपको आपको क्या-क्या डिफिकल्टीज आई. जैसे पहले तो रिजवान साहब ने ना ही बोल दिया था एक्चुअली नहीं डजंट वांट अ फिल्म ऑन इट. लाइक तो थ्रू आउट द जर्नी किस तरह का रहा बिकॉज़ यू हैड टू शूट आउट आल्सो ऑफ इंडिया वहां पर का कल्चर. या एक्चुअली दिस फिल्म इज शॉट इन 3 कंट्रीज मोजाम्बिक कोंगो एंड इंडिया पोरबंदर वेयर इट वाज बोर्न. एंड सिंस आई एम फ्रॉम माय आई वाज बोर्न एंड ब्रॉट अप इन गुजरात and I was staying in Mauritius. So people who have seen this film says, only you can make this kind of film because I know the both cultures. So this helped me a lot. And the second thing this gentleman told, what the inspiration of this film? I told you that once, I saw a newspaper news that a girl who suicide because she got 86% mark and she failed to get admission in medical to become doctor. So she did suicide. And this is a guy who 10th standard failed and who doesn't have money and becomes so big. So if the marks doesn't count in your life, you have to work hard for this. So that's it. So
समीर सिंह जी, जब एक फिल्म होती जो बायोग्राफी होती किसी के लाइफ पर, हाँ जी, उसमें म्यूजिक देना कितना चैलेंजिंग होता है, क्योंकि वो बहुत ज्यादा उसमें आइडेंटिटी से वो सर म्यूजिक के ऊपर है, तो मैं सोच रही हूँ पहले म्यूजिक लॉन्च कर लेते हैं, वी हैव मोर स्पेस फॉर क्वेश्चन आंसर, सो वी कैन वी सेव योर क्वेश्चन फॉर आफ्टर द म्यूजिक लॉन्च थिंग, या इज दैट ओके? सच में अगर आप पूछेंगे ना, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। और आजकल के जमाने में जो है ना, जितनी भी फिल्म में बन रही हैं, रियलिटी को ही लोग पसंद कर रहे हैं, और इसमें रियलिटी है। और देने की नियत है तो पिक्चर तो हिट है, म्यूजिक तो हिट है, सुहेल सेन जी का जो भी म्यूजिक आया है सारे सुपर हिट हुए हैं, ये भी सुपर हिट है, जोरदार ताली। मैं यही चाहूंगा कि जैसे आप लोगों ने मेरे बेटे को प्यार दिया है, सुहेल लोगों का आशीर्वाद उस पर बना रहे और वो अच्छा काम करता रहे, सुरीला क्या कोई भी फिल्म हो उसमें वो नजर आना चाहिए कि भाई दिलीप सेन, समीर सेन का बेटा है ये, बस। और आप लोग का आशीर्वाद बहुत जरूरी है, आप ब्लेसिंग दीजिए, वो अच्छा काम करता रहे। थैंक यू सो मच। वो कलकत्ता था, अभी लैंड हुआ है, वो शायद आ भी जाए, वो कल प्रोग्राम था उसमें। सर मैं क्या बोलूं, इतने महान लोग यहाँ पर मौजूद हैं और सबने अपनी अपनी राय दे दी है और सबने ब्लेस किया है मूवी को, तो एक बार जोरदार तालियां हो जाए हमारे रिजवान सर जी और समीर जी और हरीश जी, काफी लोग यहाँ पर मौजूद है। मैं मेरी गुड विशेज हैं मूवीज के लिए, जैसे अभी रिसेंटली मेरा सॉन्ग काफी पॉपुलर हो रहा है एक चुम्मा, आप लोगों ने सुना होगा, कितने लोगों ने सुना है, हाथ खड़ा कीजिए प्लीज, सबने सुना है ना, एक चुम्मा तो बनता है। और उससे पहले एक गाना था मेरा एक मुलाकात, और यहाँ पर समीर अंकल मौजूद हैं, और ये गाना सुहेल सेन जी का ही है एक चुम्मा, और आफ्टर एक चुम्मा अभी जो ये गाना आ रहा है, अभी जो रोमांटिक गाना आपने सुना है, तो मेरी दुआ है कि ये गाना भी वैसे ही हिट हो, तो एक बार जोरदार ताली हो जाए। थैंक यू सो मच। लाइफ पर एक फिल्म बन रही है एंड यू हैव टू प्ले दैट कैरेक्टर जी, व्हाट वाज योर होमवर्क फ्रॉम योर साइड, लाइक बिकॉज़ यू हैड टू लर्न हिज वे ऑफ, यू नो, मतलब आपने बहुत सी चीज उनको क्लोजली ऑब्जर्व किया होगा, किस तरह बात करते हैं, चलते हैं, या फिर अपने डायरेक्टर की तरफ से कितना आपको, यू नो, बताया गया था कि ये जो कैरेक्टर रहेगा किस तरह का रहेगा, तो व्हाट वाज योर द होमवर्क फ्रॉम योर साइड? खाली 10%, बाकी खाली 10%, 70% रिजवान भाई का खुद का, और बाकी का जो भी था वो हरीश जी ने मुझे समझाया था। टू बी वेरी ऑनेस्ट सर का शेड्यूल जो है वो इतना टाइट रहता है, फिर भी उन्होंने मुझे टाइम दिया था और फिर भी उन्होंने मुझे मौका दिया था अपने साथ रहने का, उनकी मैनरिज्म देखने के लिए, कहीं पे मेरे से गलती से भी मिस्टेक ना हो जाए कि भाई उनके कैरेक्टर के अपोज में मेरे से कुछ कनेक्ट हो जाए वैसे टाइप का। और बाकी ड्यूरिंग द शूटिंग एंड ऑल हरीश जी ने मुझे बहुत ही सपोर्ट दिया था कि मैं छोटे से छोटी चीज़ भी उनको पूछता था तो वो मुझे बताते थे कि नहीं रिजवान भाई ऐसे नहीं बिहेव करेंगे, रिजवान भाई ऐसे नहीं बोलेंगे, रिजवान भाई ये नहीं करेंगे, उनका कैरेक्टर ये है, उनका मानना, उनका व्यू ये है, ऐसे वो प्रॉब्लम को देखते हैं, ऐसे उसका सामना करते हैं। वो पूरी जो भी मेहनत थी वो हरीश जी की और ऑफ कोर्स रिजवान भाई की खुद की थी, मैंने खाली अपना 10% ही दिया, ज्यादा कुछ नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनीबॉडी? उदित जी, इस फिल्म में कितने गाने, तीन गाने सुने, तीनों फर्स्ट क्लास थे।
कुछ और बताइए म्यूजिक समीर साहब चले गए कुछ पूछना था वो करेक्ट जवाब देंगे क्योंकि म्यूजिक सुहेल जी का है ना मेरा एक गाना है तमाशी का शायद एक गाना है ठीक है आपने दोनों सुन लिए अब बढ़िया एक एक फॉरेन और एक 16 ईयर ओल्ड जो दूसरा गाना हमने दिखाया था पूछना था तो वो आ रहे हैं बस मैं हरे जी एक फिल्म जो होता है वो एक कमर्शियल एंगल भी देखा जाता है कि इट शुड नॉट बी वेरी जैसे रियलिस्टिक रखते हैं तो इट शुड नॉट लुक लाइक अ डॉक्यूमेंट्री फिल्म आल्सो तो रिजवान जी के कैरेक्टर को लेकर कितनी फिल्मी लिबर्टी आपने ली है रिजवान जी के कैरेक्टर को लेकर मतलब कुछ गाना वाना गा रहे हैं ऐसा कुछ है मतलब कहीं पेड़ के आसपास उस तरह से कोई नहीं हमारे गाने वो बैकग्राउंड सॉन्ग है वो इवन हीरो भी नहीं गाता तो एक फिल्म को थोड़ा कमर्शियल बनाने के लिए थोड़ी लिबर्टी ली जाती है थोड़ी बहुत लिबर्टी डेफिनेटली है क्योंकि ये डॉक्यूमेंट्री नहीं है यू कैन नॉट इवन गो इन दैट एरा एंड पिक्चराइज सॉन्ग सीन्स एज इट इज सो लिबर्टी तो एक बार कैमरा आते हो इट्स योर पॉइंट ऑफ व्यू नेक्स्ट विक्रम जी स्क्रीन पे बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ा आपका मैं माइक भी देती हूं आपको प्लीज विक्रम जी आपका जो इम्प्रेशन बहुत अच्छा पड़ा हमारे ऊपर बड़े चेकिंग किया थैंक यू ये जो करेक्टर रिजवान का उसके लिए आपने कितनी स्टडी की आप कितना जिए उस करेक्टर के अंदर उसके बारे में सर जी मैंने अभी बताया जस्ट के रिजवान जी ने मुझे बहुत ही सपोर्ट दिया इसमें क्योंकि उनके कैसे वो रहते हैं कैसे लोगों के साथ बात करते हैं कैसे इंटरेक्शन करते हैं मेरा उनको खाली इतना ही एक बार मैंने उनसे पूछा था कि सर आप लोगों के सामने जब भी आते हैं तभी आप एक अलग व्यक्तित्व होता है अगर हम दोनों पर्सनली बाहर जाके बात करेंगे तो एक अलग मैनरिज्म होता है अलग व्यक्तित्व होता है तो उन्होंने मुझे बताया था कि भाई मेरे पास इतना टाइम है ही नहीं कि मैं ये भी सोचूं मुझे लोगों के लिए इतना सारा काम करना है मुझे लोगों के लिए इतना सारा कुछ करना है कि मैं ऐसा ड्यूअल पर्सनैलिटी जैसा हुई नहीं जो वो बंदा सामने दिखता है वही वो बंदा है जो उसका काम है वही उनका नाम बनाया है अभी तक राइट और विक्रम जी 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 अभी जैसा आपका बताया है कि यू आर फ्रॉम द गुजराती फिल्म्स एंड ऑल जी सो दिस इज योर फर्स्ट हिंदी मूवी जी डिड यू फील एनी मतलब एनी प्रॉब्लम्स सिंस इट इज अ हिंदी मूवी तो आपके लैंग्वेज तो हिंदी अच्छा है बट डिड यू फाइंड एनीथिंग डिफिकल्ट सिंस यू आर कमिंग इन द हिंदी मूवी नो नथिंग क्योंकि हम लोग आर्टिस्ट हैं मतलब हम लोगों को हर एक भाषा अडप्ट करनी पड़ती है और इस मूवी में मुझे अगेन मैं हरीश भाई को ही क्रेडिट दूंगा कि उन्होंने मुझे पोर्तुगीज कैसे बोलनी है पोर्तुगीज में कौन से शब्द का क्या मीनिंग होता है वो सब उन्होंने मुझे एक एक डिटेलिंग में बताया था और बहुत काफ़ी टाइम ऐसा भी हुआ था कि मैं कोई कोने में स्क्रिप्ट लेके बैठा था और डायलॉग रट रहा था तभी सडनली रिजवान भाई की ऑफिस में ही थे और वो आए वहाँ पे और उन्होंने बताया कि ये तुम ये अक्षर के ऊपर या तो ये शब्द के ऊपर जो जोर दे रहे हो वैसा पुर्तगीज में नहीं होता वो खुद भी पुर्तगीज सीखे हुए थे सालों से और उन्होंने मुझे वो मीनिंग बताया था तो अगर फॉरेन लैंग्वेज है तो हम लोगों को नहीं मालूम होता कि कौन सा वर्ड इम्पोर्टेंट है कौन सा आप कैसे हो तो कैसे हो को इम्पोर्टेंट है आपको नहीं होता है वैसा आप एग्जाम्पल के लिए मैंने बोला आपको समझा मैं क्या बोला वो वैसे वो उन्होंने मुझे हेल्प की थी और हरीश भाई ने मुझे हेल्प की थी वहाँ की लोकल लैंग्वेज है वो जी वी शॉट इन मोजाम्बिक क्या कुछ हीरोइन के बारे में प्लीज क्वेश्चन मैम माइक आई थिंक ऑन नहीं है सेल सेल डाला हुआ है मैम ओह माय गॉड विल हेल्प यू मेरा ये क्वेश्चन है कि एज इट इज अ इंस्पायरिंग मूवी है तो आपने ये रोल किया है आपको क्या इंस्पिरेशन मिली इस मूवी से मुसीबतें जितनी भी आती है उसको हम लोगों ने ड्यूरिंग द शूटिंग हम लोगों ने सीखा कि प्रॉब्लम्स नहीं आती चैलेंजेस आती वी हैव टू फेस चैलेंजेस और ये मेरे वर्ड्स नहीं ये खुद रिजवान भाई का ही वर्ड्स है उन्होंने हम लोगों को ही नहीं लेकिन उनके पूरे जितने भी स्टाफ है उन लोगों को सबको ये सिखाया कि ये प्रॉब्लम कोई भी नहीं आता
जो भी आती है वो चैलेंजेस आती है और हम लोगों को चैलेंजेस को फेस करना है। एक मैं ऐड करना चाहूंगा, लाइफ में मैंने इतनी चैलेंजेस फेस किए, इनफैक्ट आई वुड से इतनी अपॉर्चुनिटी, तो वो चैलेंजेस फेस करके उसके ऊपर काम करके कन्वर्ट करके अपॉर्चुनिटी में मैं खुद ही मोटिवेशनल स्पीकर बन गया। YouTube में मेरे 700 से ज्यादा मेरे वीडियोस है जिससे आप इंस्पायर हो सकते हो, जिससे आप प्रेरणा ले सकते हो। We have one last question this evening. One last question. So, we are missing heroine on the stage. Inshallah, आपकी दुआ रहेगी तो वो भी होएगा। कुछ heroines के बारे में बताइएगा। कौन है, उनका क्या रोल है, कैसा? मेरी वाइफ का जिसने रोल प्ले किया है वो केयूरीसा। आई वुड रिक्वेस्ट हर केयूरीसा। ये केयूरीसा है जिसने मेरी वाइफ का रोल प्ले किया है। प्लीज कम इन द मिडल, प्लीज अपने बारे में बताओ पहले, क्या करते हो और अभी कहां से आए हो, क्योंकि लॉन्ग ट्रैवलिंग करके आई है मैंने सुना है। कोई बात नहीं। आप सभी को सबसे पहले केयूरीसा का प्यार भरा नमस्कार। लड़की आई है स्टेज पे, ताली थोड़ी जोरदार हो जाए प्लीज। दूसरी बात कि आई एम वेरी सॉरी कि मैं थोड़ा लेट हो गई हूँ। आई एम शूटिंग एट जोधपुर, तो जस्ट आई लैंडेड इन द इवनिंग एंड ट्रैवलिंग ऑल द वे फ्रॉम जोधपुर एंड आई हैव टू फ्लाई अगेन टुमारो मॉर्निंग। सो आई एम सो मच ग्लैड टू बी हियर इन फ्रंट ऑफ ऑल ऑफ यू एंड बी अ पार्ट ऑफ रिजवान फैमिली। बेसिकली मैं थिएटर एक्ट्रेस हूँ। मैं 12 साल की थी तब से थिएटर्स करती हूँ, गुजराती, हिंदी एंड इंग्लिश। और जैसे विक्रम फ्रॉम गुजराती थिएटर्स एंड फिल्म्स, सो आई एम ऑल्सो, मेरी कुछ 15 गुजराती फिल्में रिलीज्ड है, 2 राजस्थानी फिल्म्स रिलीज्ड है, 3 हिंदी फिल्म्स आर रिलीज्ड एंड 4th वन It's my new baby, so I need more focus on it. So I'm so much glad and excited. Working experience मेरा, जैसे मैं कब से सुन रही हूँ, सबको पूछा जा रहा है कि आपको खुद को क्या इस मूवी से क्या इंस्पिरेशन मिला, तो मैं आपको मेरा खुद का इंसिडेंट बताऊंगी। मैंने सुना, एक सवाल भी आया था हरीश जी को कि ये फिल्म में लिबर्टी कितनी ले गई है, लेकिन मैं आपको बता दूं, ये फिल्म के अंदर कोई भी आप बायोपिक देखेंगे, जितनी बड़ी बड़ी फिल्में हुई हैं, तो थोड़ी सी लिबर्टी ली जाती है ताकि उसमें कमर्शलाइज हो, एलिमेंट्स डाले जाते हैं, लेकिन एक यही एक स्क्रिप्ट है जिसमें हरेश सर सबसे ज्यादा कंफ्यूज हुए थे कौन से एलिमेंट्स को डालूं और कौन से को छोड़ूं, क्योंकि हर एक चीज रियल है। अगर हम देखने जाए, अगर बुक पढ़ेंगे, तो मेरे ख्याल से वेरी सून वी हैव टू स्टार्ट अनदर पार्ट ऑफ रिजवान, दैट इज द ट्रूथ। क्योंकि बहुत सारा, क्योंकि हर एक चीज कोई लिबर्टी नहीं ली गई है, लेकिन फिर भी कमर्शियल टच है इसमें। और जो मैंने सीखा है, पहले मैं ये फिल्म करने से पहले मैं थोड़ी शॉर्ट टेम्पर थी, आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पे पल भी पहनती हूँ ताकि कंट्रोल में रहे, लेकिन इस फिल्म से मैं ये सीखी हूँ कि डजंट मैटर व्हाट हैपेंस, यू हैव टू कीप ऑलवेज योर माइंड काम, स्माइल। जैसे हमेशा सर बोलते हैं रिजवान भाई कि दिमाग में बर्फ और जबान पे चीनी और हृदय में फूल हमेशा रहने चाहिए, ये इन्होंने ही सिखाया है। तो तब से दिस, जब हम लोग ये फिल्म कर रहे थे तब से प्रैक्टिस में आया एंड टुडे
My life is garden garden. Thank you so much. Thank you. शुभकामनाएं, all the best. आज हाँ तो मैं इनके लिए चाहता हूँ कि जोरदार ताली हो जब इनके लिए और नहीं नाम तो पता है दोस्त इनके जोरदार ताली please. Thank you so much for me. Thank you. Thank you. I think Putka Siamwar है. So we'll open the floor for a group picture please. एक group picture हो जाए please. ये तीन ही गाने हैं इसमें जिसमें दो मेरे बेटे सुहेल सैन ने म्यूजिक कंपोज किया है और एक वो जो निग्रेस जो गा रही थी पोर्चुगीज वो वहाँ का उनके लोकल एक वो लाइव ऐसे ही रिकॉर्ड किया था ना तो दो गाने जो सुहेल ने किए हैं आओ तुमको सिखला दें हम जीने का अंदाज और शुगर छह व्याधि नदी ये उदित जी और अल्ताफ जी ने गाया है और हमारे राइटर का नाम मैं भूल जाता हूँ ये एक्चुअली बायोपिक में ना ज्यादा गाने का स्कोप नहीं होता है कि ये कमर्शियल हम डाल ऐसा वो तो लोकल वहाँ की जैसे अपने फोक होता है अपने ट्रेडिशनल गाना उन्होंने गाया था नो माफी बड़ी खुशी हो रही है कि इतने अच्छे सब्जेक्ट पे इतनी अच्छी फिल्म जिसने बनाई उसकी सोच के लिए ये सोच के लिए जिन्होंने ये फिल्म बनाई उनको मैं बहुत बहुत शुक्रिया उनसे अदा करती हूँ कॉन्ग्रेचुलेशंस एंड रिजवान जी आप तो बहुत बढ़िया काम कर रहे हो हम आपको पहले भी मिल चुके हैं और हम चाहते हैं कि हमारे लिए भी कुछ अच्छा काम करो हम भी अच्छा काम करते हैं तो हमारे लिए भी कुछ बढ़िया काम करो एंड आई अश्योर यू आई प्रॉमिस यू दैट आई विल डेफिनेटली डिलीवर सम गुड स्टफ आई शुड बी गिवन सम गुड स्टफ एंड आई विल डू इट एंड बाय द वे मेरी एक छोटी फिल्म रिलीज हो रही है जिसका नाम है मुद्दा 370 13 दिसंबर को मुद्दा 370 रिलीज हो रही है जिसमें मेरा एक अच्छा किरदार है तो आप देखिएगा वो भी सब्जेक्ट बढ़िया है ऐसे सब्जेक्ट सिलेक्ट करना बहुत बड़ी बात होती है जैसे फिल्म चली नहीं चली वो ऊपर वाले की मर्जी दो शब्द कहना चाहूँगा जो इन्होंने पूछा मुझे कि सुहेल सैन को एक बहुत अच्छी आदत है कि पूरी स्क्रिप्ट पढ़ता है फिर म्यूज़िक देता है अभी तक तो ये हुआ है आगे पता नहीं क्या होने वाला है और हरीश जी मैं इनको इनका नाम फीड किया हुआ हरीश अडाटिया तो मैं हरीश जी ने उनको सब्जेक्ट सुनाया उस हिसाब से दोनों गाने कंपोज किए और जब पहला गाना रिकॉर्ड किया तो उसने बोला कि डैड ये उदित जी की गाएंगे और कोई गा ही नहीं सकता तो ये वो गाना आओ तुमको सिखला दे उदित जी ने गाया और उसको चार चांद लगा दिए मैं उदित जी को कुछ कान में बोल रहा था वो आपको बताएंगे मैंने क्या बोला हाँ ये वो बताएंगे आपको और दूसरा गाना अल्ताफ ने गाया शुक्र छे व्याधि न थी इसने भी पूरा अपना 100% दिया और सब डायरेक्टर जो होता है कैप्टन ऑफ द शिप सुहेल यही मानता है कि जो भी चीज़ बनती है जो भी चीज़ सक्सेस होती है वो डायरेक्टर के मेन हाथ होता है कि इन्होंने इतना अच्छा म्यूजिक सुहेल से लिया और सुहेल ने इनको समझा और ये मेरे से ज़्यादा सुहेल के क्लोज हैं ये हाँ ये फैक्ट है ये सीधा सुहेल हाँ सुहेल जी क्या है तो वो इनको समझते हैं और इनके हिसाब से म्यूजिक दिया और ये खुश हुए और रिजवान जी इस पिक्चर के करता धरता है और इन्हीं पे बायोपिक है तो मैं ये चाहता हूँ कि जैसे ये फिल्म बनाई है अब ये इनको बाकी तो ये अपना ये चलाते रहे क्या बोलते हैं फाउंडेशन लेकिन ये फाउंडेशन के साथ में मैं ये चाहूँगा कि ये इनकी हर साल एक फिल्म बननी चाहिए हर साल एक फिल्म बननी चाहिए जिसमें अपने हजारों लोग हमारे फिल्म आर्टिस्ट हमारे प्रेस वाले हमारे क्रिटिक्स टेक्नीशियंस आर्टिस्ट म्यूजिशियंस सिंगर्स सबको है ना काम मिलता है तो ये फाउंडेशन को एक मैं मेरी तरफ से रिक्वेस्ट करूँगा कि हर साल फिल्म बनाए आप पैसा जो भी कमा रहे फाउंडेशन में जाए लेकिन फिल्म
इंडस्ट्री के लिए अब आ गए हैं, अब इनको छोड़ेंगे नहीं, इनको हर साल एक फिल्म बनानी चाहिए, लाखों लोगों को इंस्पिरेशन मिलते रहेगा। हाँ, और ये इनकी लाइफ है, कल ये और किसी के ऊपर बायोपिक बनाए और किसी भी बनाए तो ये फाउंडेशन तो ऐसे कि भैया बायोपिक जहाँ बनती है वहाँ चले जाओ, रिजवान फाउंडेशन आप बायोपिक वहाँ सुनाइए हरीश जी को, रिजवान जी को, वो बनाते हैं बेस्ट। जानना चाहेंगे क्या, मैंने बोला था ना कि आपकी आवाज कैसी लग रही है। ये मेरी तारीफ कर रहे थे, बोले यार अभी भी यू साउंडिंग सो फ्रेश एंड ऐसा लग रहा है कि 25 साल का लड़का गा। पापा कहते हैं, मैं बोला अभी तक वॉइस वहीं की वहीं अटकी हुई है, और स्टेज पे अल्तमस ने बोला कि आपका इतना से हिस्सा मिल जाए हमको तो हमारे लिए बहुत नसीब की बात है। ये इनकी ग्रेटनेस है, ये फैक्ट कि सब लोग जो हैं, और आज भी इनके जितने लिख के है ना सिंगर, प्रेस में बोल रहा हूँ मतलब मैं डरता नहीं हूँ, क्या बात है, पूरी गैंग में अभी भी सॉलिड यही है। मतलब अभी भी सॉलिड, सुर में ताकत, क्या बात है, मतलब नजर आता गाने में। अभी एक ही सिंगर है इनकी पूरी गैंग में, बाकी बच्चे अच्छे आ रहे हैं, वो बच्चे मांगते रहते हैं थोड़ा सा दे दो थोड़ा सा दे दो, इज आउटस्टैंडिंग एंड बहुत अच्छा लेजेंड। गाने के लिए जो आपको आया था और ये फिल्म आप देखिए, कयामत से कयामत को आए हुए 32 साल हो गए, यानी 32 इयर्स, उसके बाद भी आज के यंग म्यूजिक डायरेक्टर सोहेल सेन जी मतलब चाहते हैं कि मैं गाना गाऊं, तो मेरे लिए कितनी बड़ी बात है ये। और ये रिजवान फिल्म का गाना नहीं है, इससे पहले 4 गाने गा चुके हैं ये। जी जी जी, हैप्पी भाग जाएगी, व्हाट्सएप राशि, क्या बात है, 100 जन्म हालेलुया, है आपसे ज्यादा समी संजी को याद है ये गाना। आओ सबको, और अभी फिल्म बन के रिलीज हो, मतलब रिलीज के लिए रेडी है, व्हाट इज द फीलिंग राइट नाउ? बहुत एक्साइटेड भी हूँ और बहुत इमोशनल भी हूँ, क्योंकि मैंने कभी सोचा नहीं था कि इतना फास्ट मैं ये लेवल तक मैं पहुँच जाऊँगा, तो मेरे लिए एक ब्लेसिंग है ये, ऊपर वाले की तरफ से मेरी मूवी मेरी फिल्म रिलीज हो रही है, और मेरी लाइफ की जर्नी जो हमने बहुत स्ट्रगल की, हर इंसान स्ट्रगल तो करता ही है लाइफ में, स्ट्रगल के बगैर तो लाइफ ही नहीं है, और आज वही स्ट्रगल मेरे लिए तो ब्लेसिंग बन गई, पर मुझे उम्मीद है कि यहाँ करोड़ों लोगों के लिए ब्लेसिंग बन जाएगी, तो बहुत इमोशनल होता जा रहा हूँ। और जैसे जैसे टाइम नजदीक आ रहा है, जैसे हमने अनाउंस किया 24 जनवरी को हम लोग इंडिया में रिलीज करेंगे, तो अभी 2 महीना भी नहीं बचा है, तो मेरे लिए तो बहुत ज्यादा से एक एक दिन क्या बोलते प्रेशियस होता जा रहा है, और उम्मीद रखते हैं कि आप लोगों के सपोर्ट से हम लोग पूरे इंडिया में रिलीज कर पाएंगे। बहुत अच्छा सवाल है, क्योंकि यूथ ही मेरा टारगेट है, और मैं बता सकता हूँ कि ये 5 साल से 2015 से लेकर अभी तक मैंने इंडिया के अंदर तकरीबन 50,000 यूथ्स को मैंने मोटिवेट किया है, आप सोशल मीडिया में देख सकते हो, पूरी ट्रांसपेरेंट पूरा ओपन है, तो यूथ को तो वही मैसेज दूंगा जो मेरी लाइफ में मैंने अप्लाई किया था, इम्प्लीमेंट करके आज मैं यहाँ पहुँचा हूँ। सबसे पहले सेल्फ डिसिप्लिन इंपॉर्टेंट है, दूसरी चीज़ है वो लॉन्ग टर्म का विजन होना चाहिए, लॉन्ग टर्म की सोच होनी चाहिए, क्योंकि आज का जो चैलेंजिंग टाइम के अंदर यूथ के पास डायरेक्ट नहीं है, एक वे नहीं है, कोई गाइडेंस नहीं है, और टेम्पररी हैप्पीनेस के लिए अपनी लॉन्ग टर्म लाइफ को डिस्ट्रॉय करते या डैमेज करते हैं, तो यूथ को वही मैं मैसेज देना चाहूंगा कि आप लॉन्ग टर्म की सोच रखो, खुद के ऊपर भरोसा रखो, और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है अपनी इनर स्ट्रेंथ को डेवलप करो, इनर स्ट्रेंथ को डेवलप करेंगे तो दुनिया की हर चैलेंजेस को आप अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट कर सकोगे। करेंगे हम लोग पहले बंगाली में हम लोग रिलीज करेंगे, उसके बाद इंग्लिश में भी उनका हम लोग डब करेंगे, ताकि हम पूरी दुनिया कवर कर सकते हैं। और मैं बता सकता हूं आपको कि सितंबर महीने में मेरी लाइफ के ऊपर नोवेल इंग्लिश में बनी है, एक्चुअली हमने लॉन्च भी किया है बट उसको अभी तक सेल में नहीं आने दिया है, थोड़ा चेंजेस कर रहे हैं हम लोग, एंड इंशाल्लाह दिसंबर एंड में वो भी मार्केट में सेल पे आ जाएगी, जो लोग इंग्लिश में पढ़ के अपने लाइफ के अंदर उसका बेनिफिट ले सकते। तो गुजराती बायोग्राफी, हिंदी बायोपिक एंड इंग्लिश नोवेल, तीनों लैंग्वेज में तो ऑलरेडी आ गई है।
आपकी जी लेजेंड समीर अंकल मेरे साथ हैं और उदित जी, रिजवान सर, हरीश जी, काफ़ी कुछ सीखने को मुझे मिल रहा है और मैं आई एम सो हैप्पी कि मैं इस मूवी का हिस्सा हूँ. तो मेरी ये खुश नसीबी है क्योंकि अच्छा एक काम होने जा रहा है. तो बस जो गाना मैंने गाया सुहेल भाई का, बहुत ब्यूटीफुल ट्रैक है. Fascinating story and amazing personality, and I am delighted and blessed to make this film. What is your message to the viewers? My message to viewers is a person from a simple origin can come up in life if they work hard and they take hurdles with smile. Vyadi Nati. Thank you. Itna innocent face with such a big businessman is very difficult to find, because ye sab sare jo problems hai na wo is Vyadi Nati ke saath hai. Mujhe aisa innocent face chahiye tha, so Vikram was ideal for that. The innocent face, and it looks like Rizwan, young Rizwan. आपका होमवर्क अगर अच्छा है ना तो आप आराम से सबको समझा सकते हैं, आराम से सबको बता सकते हैं. बेसिकली होमवर्क है. और हमको ये मुझे इस फिल्म बनाने में 4 साल लगे. 4 साल हमको, हमने जब बुक पब्लिश की उसको साढ़े तीन साल लगे हैं. और जो हमने बुक पब्लिश की उसको 1.5 ईयर लगा, और 2 साल फिल्म बनाने में. का रोल किया है वो भी आपको कुछ बता सकती है. और ये जलपा है, वो मेरी भाभी का रोल किया है. सर के लिए तो जितने भी शब्द कहे जाए उतने कम है. फिर भी मैं इतना कहना चाहूँगी, कदम हर कदम चलो ऐसे कि निशान बन जाए, काम ऐसा करो कि पहचान बन जाए. जिंदगी तो सब जी लेते हैं मगर जियो ऐसे कि निशान बन जाए. वाह, का किरदार मैंने किया है. पूरी फिल्म में हम सभी ने बहुत ही मेहनत की है. मस्ट वॉच फिल्म. ट्रेलर देख के ही पता चलता है कि कितनी इंटरेस्टिंग मूवी है. आगे भी देखिएगा, काफ़ी सारे सस्पेंसेस है इसमें, जरूर देखिए. मेरा रियल नेम है जलपा भट्ट, और रियल नेम रिजवान. फिल्म में मेरा नाम है शेला भाभी, जो रिजवान जी की भाभी का रोल मैंने किया है. लेडीज़ के जो इमोशंस होते हैं ये फिल्म में दिखाया गया है. और फिल्म जो मैसेज देती है, जो रिजवान जी भी रियल लाइफ में बोलते हैं कि हमारी ज़िंदगी में जो भी नेगेटिव होता है उसका रिजल्ट हमेशा पॉजिटिव होता है. और वो हर बार वो कहते हैं कि ज़िंदगी में हमारे उतार चढ़ाव आते रहते हैं, लेकिन हमें उसका मुश्किलों का सामना करना चाहिए और हर बार कहना चाहिए शुक्र है व्याधि नदी. और म्यूज़िक के बारे में मैं बात करूँ तो आओ सबको सिखलाए, हमने अभी गाना देखा जो उदित नारायण जी ने गाया है, और सोहेल सेन जी का म्यूज़िक है. बैकग्राउंड म्यूज़िक दिया है समीर सेन जी ने. और फिल्म के जो गाने हैं वो स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं, सबको बहुत अच्छे लगेंगे. और दूसरी बात, सोहेल सेन ने अभी उनका सुपर डुपर हिट फिल्म आई थी हाउसफुल 4, उसमें बाला बाला सॉन्ग वो भी हिट गाया था, और इस फिल्म के भी सभी गाने हिट. वंस अगेन हेलो एवरीबडी. फिल्म की बात करूँ तो लाइक एवरीबडी सब लोगों ने बता दिया है फिल्म के बारे में, लेकिन बेस्ट पार्ट ये है कि इस फिल्म की जो भी बिजनेस होगा, जो रिजवान भाई ने बोला एक एक पैसा, ये जब फिल्म बनाने की जब शुरुआत हुई थी, जब हम लोगों को सबको कास्टिंग किया था या जब ये स्क्रिप्टिंग हो रही थी, तभी ये तय हो चुका था कि इस फिल्म को सिर्फ और सिर्फ एक एजुकेशनल फिल्म के एक अच्छे इंटेंशन से, एजुकेशन के लिए, यूथ के लिए बनाई गई है ये फिल्म. और साथ में जो बिज़नेस होगा ये सारे के सारे फाउंडेशन के लिए यूज़ होगा. जो भी इंडिया में एजुकेशन लैकिंग है, बहुत सारी प्रॉब्लम है हमारी, तो वो रिजवान भाई इस फिल्म में जो भी एक होता है ना कि कोई भी फिल्म बनाते हैं तो एक सोचता है कि भाई मैं बिज़नेस कर रहा हूँ, इफ़ आई एम इन्वेस्टिंग समथिंग आई शुड गेट आउट ऑफ इट, बट ही इज़ नॉट ओनली मीन्स गेटिंग इट एंड ही इज़ इन्वेस्टिंग अगेन इन फाउंडेशन. सो दैट इज़ द मेजर पार्ट. डिफ़िकल्ट हमने रिजवान जी को इतना सारा स्टडी किया था, मतलब उनको उनकी उनका जो बुक था वो बुक पूरी थी. हमारे साथ हरेश जी थे, हमारे डायरेक्टर थे. डिफ़िकल्टी वैसे हम लोगों को कोई भी आर्टिस्ट को कहीं पे भी आने ही नहीं दिए, क्योंकि इन लोगों ने जैसे हरेश जी ने कहा कि उन्होंने इतना अच्छा होमवर्क किया था, 1 महीना नहीं, 2 महीना नहीं, 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, एक लिविंग लेजेंड को प्रेजेंट करना था. तो उनके पीछे उनकी इतनी सारी मेहनत थी कि हमारा जो भी कोई क्वेश्चन था हर एक के सामने उनका प्रॉपर लॉजिकल आंसर रहता था, और वो इतना कन्विंसिंग होता था कि हम लोगों को वो आत्मसार करने में बहुत ही ईजी होता था. नमस्कार, मैं हूं अली अब्बास, तेज रफ्तार न्यूज़ में आपका स्वागत है.
आइए नजर डालते हैं आज की कुछ ताजा खबरों पे।